ये बताइए क्या नाम है आपका? मेरा नाम अनुरोध कुमार जी, अनुरोध कुमार। अनुरोध कुमार। तो ये बताइए जैसे आपको तकलीफ कहाँ कहाँ है? मैं स्टार्टिंग हुई थी यहाँ से डिस्क से, जिसके बैक से, ठीक है। यहाँ से फिर कुछ दिन के बाद मेरे को ये आया इधर पूरा पेन आया। उसके बाद मैंने MRI का एक कराई तो उसमें मेरे को बताया गया कि नस ब्लॉक है, एल्कोहल डिस्क में वो आपका मतलब जन्म में वो भी है MRI में। तो ये बताइए जैसे आपको जो आपने जो दिखाया था कहाँ दिखाया था? मेडिकल कॉलेज। कहाँ पर है? मैं गुवाहाटी से हूँ। गुवाहाटी। अच्छा, गुवाहाटी टूटी। गुवाहाटी, हाँ, फूड प्रोसेसिंग का काम है मेरा। अच्छा, गुवाहाटी बॉर्डर कौन सा पड़ता है? ये उधर नेपाल लगता है साइड में, आगे चल के फिर तो चाइना ही लगता है, उससे आगे। अच्छा, बिल्कुल वही में लास्ट बॉर्डर वहाँ पे 7 स्टेट है, अरुणाचल हो गया और कई सारे हैं, और ये आपका गुवाहाटी तो बहुत मेघालय हो गया, गुवाहाटी तो बहुत हुआ। तो ये बताया जैसे यहाँ ये साइड का क्लियर कर दिया था आपको? साइड का ही बोला था या नहीं बता? ये बताया था कि आपको मतलब लंबा ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा, ये नस आपकी कोई एक ब्लॉक है। अच्छा। और जैसे मतलब क्या नाम बैग में और कहाँ तकलीफ होती है तुम्हें? मेरे इधर यहाँ तक है, ये है और अभी यहाँ पे ये काफी है जो जैसे आप बता रहे थे कि जैसे इससे आपकी तरह नस्सी चलती है। हाँ, जैसे कीड़ा चलता हो उसका, जैसे कीड़े की तरह, कीड़े की। अच्छा, ये बताइए जैसे शोल्डरों में या क्या नाम है नेक में भी दर्द आया था तुम्हारे? हाँ, ये है नेक में दर्द है इधर यहाँ तक। अच्छा, ठीक ओके। जो भी है जो अपने मन से। नहीं, थैंक यू भाई। ट्रीटमेंट है भाई, मैं अभी एकदम स्वस्थ हूँ, अच्छा हूँ, हेल्दी हूँ। और कहने में और वहाँ अपनी जगह आया, यहाँ पे आके ऐसे हर्बल थेरेपी से ट्रीटमेंट लिया है, तो मैं अभी एकदम फिट हूँ, स्वस्थ हूँ एकदम। और डॉक्टर साहब का मैं हार्दिक अभिनंदन के साथ धन्यवाद बोलना चाहता हूँ, और अभी मैं एकदम फिट हूँ। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपका। आप